अस्सलाम वालेकुम, वी आर बैक अगेन। तो आफ्टर द लास्ट टूर ऑफ हुस्न पाकिस्तान आज हम अल्लाह के फजल करम से अपनी बाइक निकलवाने जा रहे हैं। तो हमारे साथ वही उस्मान जुनाबादी भाई आए हैं जो कि मुफ्त का पानी देख के पी जा रहे हैं। तो उनका 7वां-8वां क्लास है। तो एज़ यू नो ऑल के 2026 में नया स्टिकर लॉन्च हुआ है सुजुकी की तरफ से GS का। तो वो हमने आज हमारी रिसीविंग है बाइक की, तो हम वो लेने आए हैं। बाकी आपके साथ शेयर करते हैं बाइक के क्लिप्स और इसका न्यू स्टिकर। सो दिस इज़ सुजुकी 2026 विद ओल्ड 96 मॉडल स्टिकर। तो इन्होंने भी हायर कर ली हैं होंडा से बंदे। मुझे लगता है होंडा में काफ़ी लोगों का रिज़ाइन हुआ है तो उन्होंने इधर ही ज्वाइनिंग दी है। नए ग्राफिक डिज़ाइनर ने ये नया ग्राफिक डिज़ाइन किया सुजुकी का लाल कलर का। तो और इसके अलावा इसमें कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं किए, सेम वही बाइक है, स्पोक रिम के साथ और टायर है। और जैसा कि आप देख सकते हैं इसके साथ साथ एक ये बंदा भी फ्री दे देते हैं। जब भी आएंगे तो हम साथ ही होंगे। ये बाइक है, क्या हुआ? What is this? Painted? ओह माय गॉड, ये क्या लिखी है? चील की निगाह हो तो फिर कुछ भी पकड़ा जाता है। मतलब ये सुजुकी क्वालिटी आपको दे रहा है। आपने जो है वो कितने हैंड हो गया हैंड कर दिया इन्होंने मेरे साथ, और दूसरा गन भी लेके फिर रहे हैं साथ गिटे चढ़ा के। नहीं यार, मतलब कि नहीं यार, वाकई मुझे वही तो मसला है। नहीं मतलब ये क्या है ये व्हाट इज दिस? अगर आपके पास कोई डिफॉल्टेड पीस आ गया है तो उसको आप कस्टमर को तो ना चिपे, आप उसको इन्फॉर्म कर दें। मतलब अगर हमें ना पता चलता है तो क्या था, देखिए एक निशान लगा हुआ है, ये टोटली पेंट है। दिस इज सो रिडिकुलस। दिस इज ये शेड में पता लग रहा है वैसे ब्लैक, लेकिन चले कोई नहीं, बाद में बाहर जाके इसको रफ्ता करते हैं। प्लीज़ ले लिए पैसे, अब तो ले ली है। तो अब जब ले ली है तो उसके बाद देखा नहीं जाता। सेल्फ माने पहला बिस्मिल्लाह करें। ये उस्मान भाई का पहला सेल्फ आने लगा बाइक का। उस्मान भाई ऊपर बैठ गए हैं और ये वो हॉर्न भी चलता है। ठीक है भाई, ओके। ये पहली राइड मेरे दोस्त के नाम उस्मान के। ये जी इसमें पेट्रोल चेक कर लें। फुल देते हैं कंपनी वाले। नहीं मुझे तो नज़र नहीं आ रहा है, अगर आपको नज़र आ रहा है तो भाई दिखा दें। वो इसको फुल ही कहते हैं। भाई और ये हमारे गार्ड में ही है यहाँ पे। ये सबसे अच्छी ड्यूटी इनकी है, बाकी सुजुकी अपना फ़र्ज नहीं निभा रही। ये डिस्प्ले मीटर 001 और साथ ही हमारे चाचू जी, चाचू